हेलो गाइस, माय नेम इज़ रोहित एंड यू आर वाचिंग आर वी एस रिपेयरिंग टेक। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है J7 प्राइम की फोल्डर पर। आज हम J7 प्राइम का वो फोल्डर फिट करेंगे, यानी डिस्प्ले को रिपेयर करेंगे। तो आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट करते ना हुए हम अपना वीडियो शुरू करते हैं। शुरू कर।